हे यो गुड मॉर्निंग शो गैंग एंड कैसे हैं आप लोग। मॉर्निंग नहीं है लेकिन अब जो वीडियो दिखेगा तब मॉर्निंग होगा, इसलिए हम बोले। तो मेरी चंपकल यहाँ पे है तो उसको थोड़ा लाइक सर्विस कराना है। लाइक आज नहीं, हम किसी और दिन कराएंगे। तो लाइक ये वीडियो किस चीज़ के ऊपर है आप लोग टाइटल और थंबनेल देख के पहचान ही गए होंगे किस चीज़ के ऊपर है वीडियो। लेकिन फिर भी बता देते हैं, मेरे जो दोस्त गोरांग है जो राइडिंग लाइक जो हमारा ग्रुप है तो उसमें वो भी आता है। तो लाइक वन ऑफ माई क्लोज फ्रेंड है, तो वो HTRZ मॉड्स में लाइक वो स्पीति राइड कंप्लीट करके आया है। तो जब जा रहा था राइड पे तो अपना बाइक दे के गया था। तो जैसे नॉर्मल FZ होती है, आप पॉसिबल होगा तो हम यहाँ पे फ़ोटो दिखाएंगे आपको कहीं पर। तो वैसे नॉर्मल FZ है, उसकी FZ वैसे दिखती है। और FZ15 लाइक 150 cc वाली है और इसको मॉडिफाई कराया है। तो हम तो देख चुके हैं लेकिन आप लोगों को दिखाने वाले हैं क्योंकि उसमें बहुत लाइक काम हुआ है, बहुत सही हुआ है और लाइक डिफरेंट टाइप है। मेन थिंग है बहुत डिफरेंट लग रहा है, तो हम आपको वो दिखाना है। और हम बहुत दिन से लाइक नहीं आए, मेरा हाथ में बहुत दर्द है। लाइक आफ्टर 3 months आई स्टार्टेड जिम अगेन। तो हाथ मेरा ठीक से लाइक स्ट्रेट ही नहीं हो पा रहा है, टू बी ऑनेस्ट। देख सकते हो आप। तो लाइक हम जैसे स्टार्टिंग में जिम करते हैं तो जैसे पेन होता था हमको, वैसे ही लाइक अब हो रहा है क्योंकि हम 3 months का ब्रेक ले लिए थे जिम में। लाइक अच्छा खासा बॉडी बना लिए थे जिम में, तो वापस फुद्दू सा होगा एकदम पिद्दी सा जो भी है। तो अभी HTRZ जा रहे हैं हम और आपको बाइक दिखाएंगे वहाँ पे जाकर। तो चलो। और बहुत सारे लोग फिर से पूछ रहे हैं हमसे सेम चीज़ कि हम कब से एक्टिव होंगे, कब से डेली ब्लॉग करेंगे। तो लाइक दीदी की शादी है 18th को, लाइक 24th को रिसेप्शन है। तो वो सब के बाद ही हम रेगुलर हो पाएंगे क्योंकि बहुत सारा काम रह रहा है हमको, क्योंकि घर के लौते लड़के हैं तो काम तो करना बनता है भाई। तो अपन थोड़ा मेच्योर होने दो अपन को बड़ा हो रहा है लड़का, लौंडा जवान हो रहा है। तो भाई साहब मेरा हाथ में बहुत दर्द हो रहा है, नहीं जा सकते। हो गया बहुत नौटंकी, ओवर एक्टिंग हो गया। अब से गाड़ मुझ के चलता हम। हाँ वैसे आई एम सॉरी, जिसको बोल रहे हैं हम समझ गए होंगे वो देख के। आई एम सो सॉरी, आई लव यू। हो गया शर्मा गया जिसके लिए था बस। तो टाइम टू राइड फास्ट। थोड़ा गाना बजाओ ना, मूव ब्रिज गेट आउट द वे वाला। नहीं बंद करो गाना, बंद करो ये सब गाना, कॉपीराइट पड़ेगा भाई हमको। वैसे मौसम बहुत सही हो गया है, बहुत ठंड हो रही है यहाँ पे। अभी भी शिवर हो रहा है, हम देखिए कैसे शिवर हो रहा है। ओह टिकटॉक देख रहा है बंदा कान में लगा के। भाई टिकटॉक देखा जाता है, सुना नहीं जाता भाई। गाने इधर लगा के सुन रहा है। यू गॉट दिस ब्रो। तो ठंड की बात करते हैं, बहुत ठंड है भाई। चलो पहुंच जाता है। वैसे आजकल हम डेली लाइव कर रहे हैं मेरा, लेकिन हाँ वही बताना था आपको, जैसे कि हम वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहे हैं हम डेली, क्योंकि हमको वीडियो शूट करने के लिए 2 घंटा 3 घंटा लगता ही है मिनिमम। और एडिट करने में भी 2 घंटा तक लग ही जाता है। एडिट रेंडरिंग फिर 3 घंटा लगता है। लाइक टोटल मिला के 3 घंटा हो जाता है उसमें भी। अपलोड करने के साथ रेंडरिंग एडिटिंग 3 घंटा हो जाता है उसमें। तो लाइक इसलिए हम नहीं बना पा रहे क्योंकि लाइक मेरा 6 घंटा 5 घंटा 4 घंटा या 3 घंटा जो भी है वो सब इसमें लग जाएगा। मेरी दीदी की शादी तो बहुत काम है। तो तब तक हम लाइक द BRS शो चैनल है जो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, दी BRS शो। तो आप वो चैनल सब्सक्राइब करो, उसमें हम डेली लाइव आ रहे हैं। पबजी मोबाइल नहीं, पबजी PC का लाइट वर्जन खेल रहे हैं जो कि बहुत मस्त है। और मार रहे हैं, किल कर रहा है आपका छोकरा। सोलो वर्सेस स्क्वाड में 15-16, लेकिन भाई एंड में हार जाता है क्योंकि 4 लोग बच जाते हैं और मेरा वो गैंग बैंग कर देता है। तो लाइक मज़ा आता है। तो आप लोग ज्वाइन करो, द BRS शो डेली लाइव होता है, तो आ जाना। और मे बी रात में आज रात में हम वो करेंगे, लाइव स्ट्रीम करेंगे PUBG लाइव मेरा मेन चैनल में, जिसमें हम अपना दूसरे चैनल को शाउट आउट देंगे। हम सब क्लेवर ब्रो। तो ठीक है, वहाँ पहुँचने के बाद मिलता है। तो गाइस अभी आ गए HTRZ। ये गोरांग है, इसी की बाइक है। और ये मॉक्टिक है, इसके पास क्या है, सेम टी शर्ट दोनों मेरे पास सेम है, लेकिन मैं गंदा ख़राब हो गया, नया लेंगे फिर तीनों रहेंगे। तो उसकी जो बाइक है मॉडिफिकेशन के लिए दिया स्पीति राइड जाने से पहले। तो तुम क्या एक्सपेक्ट किए थे ऐसा होगा? नहीं बहुत प्यारी दिख रही है। तो बहुत सही दिख रही है गाड़ी। तो हम आपको एक लुक दिखाते हैं, अभी जितना भी हुआ मॉडिफिकेशन उसका आपको लुक दिखाते हैं। तो ये है गोरांग की FZ। तो बाइक का कलर वाइट एंड ब्लैक। तो लाइक इसका प्लान था नियॉन ग्रीन एंड ब्लैक कराने का। प्रतीक भाई जैसे ही एक्सचेंज कर दिया हम लोग का। तो हमको लाइक मेरा बाइक भी सेम ही टाइप है, तो वही इसी टाइप में रखे हैं कि दोनों राइड पे जाएंगे। राइडिंग जैकेट हेलमेट हम लोग का सेम ही टाइप है, एकदम कलर भी सब। तो क्या कर रहे हो?
मैं भी कुछ करो, वीडियो बन जाए कोई। तो बाइक है, आपको दिखाते हैं। ब्लैक पूरा लाइक बॉडी है और इसमें वाइट का टैंक दिए हैं और ब्लैक स्ट्राइप यहाँ। और हेडलाइट भी हम लोग चेंज कर रहे हैं, तो हेडलाइट आपको दिखाते हैं कौन सा लगा रहे हैं। हेडलाइट ये वाला लगा रहे हैं, राउंड वाला, तो हल्का मॉन्स्टर का लुक देगा ये आगे से। तो ये वाला हेडलाइट लग रहा है। फिर इसमें और क्या चेंजेस किए हैं, कलर पूरा चेंज हुआ है। फिर इसमें टेल टाइडी, मैं मडगार्ड हटा के टेल टाइडी लगाएं। अब ये वाला भी मडगार्ड रिमूव कर रहे हैं, वाला भी मडगार्ड। तो ये जब हेडलाइट लग रहा है फिर हम आपको पूरा दिखाएंगे। यहाँ इंडिकेटर पूरा, एग्जॉस्ट भी चेंज हुआ है, एक्रोपोविक लगा है, वही मेरा वाला एग्जॉस्ट सेम। तो साउंड भी अच्छा है। तो ऑन करो गाड़ी। हाँ, तो एग्जॉस्ट है एक्रोपोविक का। तो इसमें डीबी किलर लगा हुआ है और हटाएंगे तो और ज़्यादा साउंड आएगा और पिकअप बढ़ेगा। और बाइक का लुक देख लीजिए आप, अभी लग रहा है पूरा। तो हेडलाइट लगा लेते हैं, फिर हम आपको पूरा लुक दिखाते हैं इसका। तो गाइस यही हेडलाइट है, अभी लगी है यहाँ पे। ऑन करके देखो। तो ये उसका आउटलाइन है और ये अंदर का हाई बीम कौन सा है? ओके यहाँ हाई बीम, लो बीम है और ये आउटलाइन है। छोटी लाइट भी चमक रही है, ये हाई बीम। तो आप देख सकते हो बहुत नहीं हो रहा है, सही है। कौन सी लाइट? हाँ हुआ। तो ये हेडलाइट है। पास नहीं हो रहा, पास भी हो रहा है, थोड़ा सा बोला। तो ये इंडिकेटर भी लग गया हज़ार। बहुत ज़्यादा सही है। तो पूरा लगने के बाद दिखाता है आपको। तो गाइस लगाने के बाद ऐसा लगेगा, ब्लैक एंड वाइट आ रहा है। फ्लैश ऑन करता है। हाँ, तो लगाने के बाद ऐसा लगेगा। और लिटरली जो आँख से दिख रहा है वो इसमें नहीं दिख रहा है, जो मेरे रियल आँख से दिख रहा है। और आपको सुबह ही में व्यू मालूम हो पाएगा, लाइक क्या मस्त दिख रहा है। भाई शो कम मारा हुआ है। तो लगा देते हैं, फिर दिखाता हूँ। तो गाइस प्रतीक भाई और देवजीत हो गए। तो ये लोग स्पीति राइड ख़त्म करके आए, तो कैसा रहा एक्सपीरियंस? भाई अलग लेवल एडवेंचर, अलग लेवल, किसी ने नहीं किया वैसा जैसा हमने किया। तो वीडियो सब दिखाएं, बहुत सही है। इनके चैनल पे जाके देखिएगा, जल्दी डालेंगे वो। तो ये लोग आ गए और सब लोग सही मतलब मस्त तरीके से आए और सब सेफ पहुँचे, सबसे बड़ी बात। और बहुत अच्छा था। तो आपको पहला लाइक मिस्टिक ट्रेल्स का पहला लॉन्ग राइड हुआ, पहला लॉन्ग राइड। तो सेलिब्रेशन पार्टी कर दिया। तो अभी पार्टी देंगे, पार्टी करेंगे। तो हम आपको बाइक जितना हुआ है अभी आपको बाइक दिखाते हैं। तो वैसे ये देखिए आगे का लग चुका है। ऐसा लग रहा है दिन में बहुत सही लग रही है गाड़ी। और पीछे का ये हटा के देखें कैसा लग रहा है, लेकिन टायर बहुत पतला लग रहा है, इसलिए हम लोग बोल रहे हैं कि इसको वापस मडगार्ड लगा के मडगार्ड कट करा रहे हैं। तो लगाने के बाद आपको दिखाएंगे कैसा लग रहा है। और अभी और मॉडिफिकेशन बाकी है, जैसे कि ये है जो हैंडल है वो हैंडल चेंज कर रहे हैं, अपना R15 पर लगा रहे 3 वाला। और मिरर यहाँ से ऐसा आएगा, तो जब होगा तो हम आपको वो भी दिखाएंगे। वो आज नहीं हो रहा है, लाइक 2 वीक के बाद। तो फ्रंट से ऐसा लग रहा है ये, लाइक एक नंबर लग रही है भाई गाड़ी। तो अभी ये मडगार्ड कट हो रहा है और ये एक नंबर लग रही है आगे से, एकदम अलग लग रही है। अभी बोल नहीं सकते हैं लोग। और दिन में आपको दिखाएंगे ना, तो तब आपको किसी राइड में हम दिखाएंगे ये बाइक दिन में। तो यहाँ पे लाइक जो बाइक है वो आपको उसका सिनेमेटिक शॉट दिखाता हूँ। तो गाइस देखिए दोनों गाड़ी लगी हुई है। अरे उसकी माँ की बाइक तो नहीं आई? कौन सी बाइक? तो यहाँ पे बाइक है, हो गई, आपको बाइक में मिलेंगे। तो गाइस अभी निकल रहा है, पीछे गुरांगी बाइक है और लाइक एकदम जुड़वा भाई टाइप लग रहा है। तो कैसा लग रहा है देखिए गाड़ी। तो लाइक लुक तो एकदम मस्त हो गया है। और आगे से हेडलाइट भी और ज़बरदस्त लग रहा है, एग्जॉस्ट भी चेंज है, साउंड ऑलमोस्ट सेम है। चलो भगाओ भगाओ। अब आएगा भाई राइड में मज़ा। तो वैसे यही था वीडियो मॉडिफिकेशन FZ15। तो ठीक है चलते हैं अब।
वीडियो पसंद आए तो गाइस लाइक मारो, एम करते 1500 लाइक्स था, तो लाइक मारो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब करो। एंड दोस्त हु आर नॉट अ पार्ट ऑफ शो गैंग, मेक श्योर सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल बिकॉज इट्स एवरी डे ब्रो। एंड दोस्त हु आर नॉट फॉलोइंग मी ऑन इंस्टाग्राम, डू फॉलो मी, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बिकॉज मेरे लेवल को और फॉलो शेयर। तो ठीक है, चलते हैं हम। हैव अ गुड डे बॉयज।